सिलसिला। शरारतें हमारी बढ़ती रहीं दिन और रात उम्र के साथ, और उसी अनुपात से बढ़ती रही माँ की डांट। छिपा कर फांकने पर मुट्ठी भर शक्कर मिलती एक मीठी झिड़की। माँ कहती, होती है ये बुरी बात, खराब हो जाते हैं दांत। दादी का चश्मा लेकर भाग जाने पर और जोर से पड़ती थी डांट। ठहर जा जरा, पापा को बताऊंगी आज। पराक्रम का था हमारे पास भरपूर खजाना। छोटी बहन से लड़ना, उसके रंग बिखेर देना, पेंटिंग फाड़ देना, पेड़ों पर चढ़ना, छज्जे से लटकना, मुंडेर पर मटकना, लाजमी था जिन पर माँ का खींचना और डांटना। और करना खबरदार, किया दोबारा तो नहीं मिलेगा खाना, खेलने को भी नहीं मिलेगा बाहर जाना। रस्सी से बांध दूंगी, धूप में खड़ा कर दूंगी, अंधेरी कोठरी में बंद कर दूंगी। लंबी व कठोर होती जा रही थी धमकियों की फेहरिस्त। हमें भी हो गई थी आदत, अनसुना कर रोज करते थे अदावत। जानते थे कि ममतामयी माँ हर बार कर देती है माफ। हम भी हर बार वचन देते, नहीं करेंगे शैतानी, लेकिन उम्र का तकाजा और हमारी बेहिसाब नादानी। मासूम शरारत से बड़ी शैतानी और माँ की मीठी झिड़की से विकराल धमकी। चलता रहा ये शरारत, सजा और माफ़ी का सिलसिला। लेकिन एक दिन हो गई हद पार, भूल गया कि किया था माँ ने खबरदार। खतरों का खिलाड़ी, एकदम अनाड़ी, बड़ा भाई ऊंची टांड तक पहुंचने की योजना एक खतरनाक बनाई। मेज पर रखा ऊंचा एक स्टूल और उस पर एक पीढ़ी। लो हो गई तैयार हिमालय तक की सीढ़ी। फर्नीचर की कुतुब मीनार हमको संभलवाई और बंदर की तरह पलक में कर ली चढ़ाई। सबसे ऊंची टांड पर रखा लड्डुओं का मर्तबान, कुछ हिलाया सरकाया कि बस छनाक से वो नीचे आया। और हम सब कांच से कम, डर से ज़्यादा घायल। छा गया सन्नाटा, लड्डुओं का बन गया था फिर से आटा। बड़ा भाई सहमा भौचक्का वहीं हो गया पत्थर। होश हुए गुम, आ रहे थे चक्कर। धमाका सुन भयभीत चिल्लाती भागी आई माँ। नज़ारा देख दहशत व गुस्से में ज्वाला हो गई माँ। भाई को नीचे खींचा, उसके साथ हम सबको भी धकेल कर उस दिन अंधेरी कोठरी में बंद कर ही दिया। तुम सब ऐसे नहीं मानोगे, जब तक सबक नहीं सीखते यहीं रहोगे, यहीं बंद रहोगे। इस बार माँ की धमकी झूठी नहीं थी, बिल्कुल झूठी नहीं थी। आज सहमे और बेबस सज़ा पा रहे हैं हम। अपने घरों में बंद खिड़कियों से झांक रहे हैं हम। पल पल गिन रहे हैं, बेचैन हैं प्रकृति माँ से सुनने को कि अच्छा माफ़ किया। कह दो माँ, एक बार आखिरी बार कह दो माफ़ किया। जाओ माफ़ किया, जाओ माफ़ किया।